अरे अहमद, बारात कब निकलेगी तेरी? बारात तो कब की निकल गई, आने वाली होगी अब। बारात निकल गई? अबे शादी तो तेरी थी, तेरे बिना कैसे निकल गई बारात? मुझे ना पता, मेरे पापा से पूछ लो। पापा। अरे पापा भी यही है? देखना मुझे परेशान कर रहे हैं। ओए क्यों परेशान कर रहा है मेरे लौंडे को? अरे तुम्हारे लौंडे की तो शादी ही आज, बारात जानी ही इसकी। ये भी यही है, तुम भी यही हो, ऐसे कैसे शादी हो जाएगी तुम दोनों के बिना? अरे वो एक मसला पड़ गया था, 50 आदमियों के प्रोग्राम की बात हुई थी शादी को लेके, लेकिन हो गए हम 52। क्या बात कर रहे हैं? यार अब किस रिश्तेदार को मना करके उसका मुंह बनवाऊं? इससे बढ़िया ले हम बाप बेटे ही ना जाते हैं। बड़े अजीब हो यार तुम।